ओके सो दिस इज अ बैंड, दिस इज अ फुल बैंड. तो मैंने अभी ऐसे ही स्टाइल कर लिया है. आई बी स्टाइलिंग इट इन अ नाइस वे, बट आई थिंक जो पिक्चर में मुझे लग रहा था, आई थॉट इट वॉज अबाउट टू बी लाइक दिस, बट ये बिल्कुल कपड़े का है, लाइक इट्स ऑल क्लोथ. सो ये काफ़ी पतला है and I'm like not super impressed with this headband specifically because I was excited for this only in this whole box. तो मेरा मोए मोए हो गया इसमें. बट एनी वे दूसरे प्रोडक्ट्स देखते हैं. आई हैव दिस यूथ वेदा का विटामिन सी रिच ओट सिल्क एंड हनी फेस सीरम शीट मास्क फॉर शाइन एंड ग्लो. और इसका प्राइस है 150 रुपीज़. And then we have this anti-aging series pro 25 ग्राम का कोलाजन शीट मास्क by Care Pop.